मैं आपका दोस्त सुनील एक ऑफिस स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत खास होने वाला है, क्योंकि मैक्सिमम जो कीबोर्ड होते हैं उनमें प्रॉब्लम आती है इनकी की नॉट वर्किंग के लिए। तो कई लोग पूछते हैं कि सर कैसे रिपेयर करना है, तो मैं आपको एक स्मूथ तरीका बताऊंगा कि कैसे आप इसको रिपेयर करें। सबसे पहले मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ इसमें कौन कौन सी की काम नहीं कर रही, उस पर अपन रिपेयरिंग का काम करेंगे। तो देखिए मैंने एक ऑनलाइन मैंने ये कीबोर्ड टेस्टिंग का ऐप खोल रखा है, तो इससे मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये सभी की मैं यहाँ पे करूँगा, तो वहाँ पे देखें आप, ये देखिए। तो मैं इसमें देख लूँ कौन कौन सी की नहीं काम कर रही, मैं उसी पे ही काम करके आपको दिखाऊंगा। ये देखिए इसमें इतनी की जो है वो काम नहीं कर रही हैं। तो सिंपल वे में आप 1 मिनट में आप इसको रिपेयर कर सकते हैं घर पे ही, और काफ़ी आसान तरीके से। देखिए इतने की इसमें काम नहीं कर रहे हैं, तो इस पर चलिए मैं आपको रिपेयर करके दिखाता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर। सबसे पहले आपको ये करना है कि इसको कीबोर्ड के जो भी बैक साइड में जो स्क्रू होते हैं उनको आपको ओपन कर लेना। तो मैंने इसको पहले से ओपन कर लिया है, ठीक है, जिससे टाइम बच जाए। तो इसको आप यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से लॉक होते हैं, इनको लॉक को खोलेंगे यूजर की सहायता से। ये देखिए, ये देखिए खुल जाएगा, ये देखिए ओपन हो जाएगा। ये काफ़ी ऐसे इसमें थोड़े से लॉक होते हैं तो वो टाइट होते हैं इसकी वजह से। तो इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम आ रही है कि इसकी ये वाली की नहीं काम कर रही है, स्केप और ये जो है ये लाइन बिल्कुल कहीं काम कर रही है। देखिए मैं आपको डिस्प्ले पे दिखाता हूँ कौन सी की का नहीं। ये देखिए इसमें जो है ना स्केप और A1QAZ नहीं काम कर रही, उस पर मैं काम करूँगा। तो उसके लिए करना ये देखिए, जैसे यहाँ से है, जैसे इसमें दिया हुआ है, तो मैं इन्हीं की पे काम करूँगा। तो पहले मैं ट्रैक चेक करूँगा। ट्रैक करने का आपको तरीका बहुत काफ़ी आसान है। मल्टीमीटर को आपको बीप साउंड पर रखना है। इसमें आपको थोड़ा मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। जैसे मैंने मल्टीमीटर लिया, इसको बीप साउंड पर रखा है। तो आपको जो टेस्ट करना है वो इसकी 2 लेयर होती हैं। ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है तो इसकी अपर, फिर एक इसमें ट्रांसपेरेंट ये डला हुआ होता है जिससे इसकी दोनों की जो कनेक्टिविटी ना हो आपस में। उसके बाद ये थर्ड है, इसको मुझे चेक करना है। आप चाहें तो इसको भी चेक करेंगे और उसको भी चेक करेंगे, मगर सबसे पहले आपको इसको चेक करना है। तो मैं यहाँ से चेक करूँगा। मल्टीमीटर को मैंने बीप साउंड पर रखा है, ये देखिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ से करूँगा, कनेक्टिविटी लूँगा। ये देखिए यहाँ आ रही है, यहाँ आ रही है, यहाँ पे भी आ रही है। उसके बाद मैं देखूँगा यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे कनेक्टिविटी आ रही है। उसके लिए यहाँ पे भी चेक करेंगे। और जो इसकी जिससे की आपकी वो बन रही है उससे आपको चेक करना है मल्टीमीटर के साथ में। मतलब यहाँ पे कनेक्टिविटी आ रही है तो आपको इसकी जो है एक जो लाइन है गई हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से इसको देखिए, यहाँ से ट्रैक करते जाएंगे, टेस्ट करते हुए जाएंगे, टेस्ट करते हुए जाएंगे। ऐसे आपको पूरी टेस्ट करना पड़ेगा लाइन से। ऐसे करके आपको ट्रेस करते रहना है, हर एक चीज़ टेस्ट करें। मैं आपको इसमें थोड़ा टाइम बचाने के लिए आपको बता देता हूँ कि मैंने जो प्रॉब्लम टेस्ट करी है उसकी प्रॉब्लम कहाँ से आई है। तो वो प्रॉब्लम मुझे मिली है इसके, ये जो दिया हुआ है ना, इसका जो ये सेक्शन दिया, यहाँ से प्रॉब्लम है। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप चाहें यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा। मैं आपको और भी दिखा देता हूँ, वीडियो बहुत काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो जो मैंने टेस्ट कर लिया है तो उसके लिए मैं आपको आसानी से, ये देखिए मैंने जो यहाँ से टेस्ट कर लिया है इसको, देखिए इसकी जो की नहीं काम कर रही है, जो ट्रैक नहीं काम कर रहा है वो इसका, ये जो ट्रैक आपको दिख रहा है ना, ये देखिए, ये जो इसका फर्स्ट वाला ट्रैक जो है उसमें बीप साउंड नहीं आएगा। ये देखिए यहाँ पे बीप साउंड आना चाहिए जबकि नहीं आ रहा है। और बीप साउंड देखिए, अगर मैं यहाँ पे रखूँगा बीप साउंड आएगा, मगर इसकी जो यहाँ से कनेक्टिविटी है, जो यहाँ पे है, ये कनेक्टिविटी इसकी, ये देखिए मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से यहाँ से ये कनेक्टिविटी इसकी टूटी हुई है। तो इसको मैं एक लिक्विड की सहायता से बना के फिर मैं आपको चेक कराता हूँ। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, ये सेमिकॉन के नाम से मिल जाएगा, लिक्विड होता है। तो इसको आपको निकालना है। ये देखिए मैंने यहाँ से खोला इसको,
लेने के बाद आपको करना ये है, इसको मैं यहाँ से हल्का सा लूँगा ये, और इसके जो पॉइंट है इस पर मैं लगा दूँगा हल्का सा। ये देखिए, ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको रखा। हम इसको थोड़ा सा इसको सूखने देंगे। इसको सूखने के बाद फिर मैं आपको इसकी कनेक्टिविटी चेक कराऊंगा। देखिए अब इसकी जो है मल्टीमीटर देखें आप, मैंने जो इसका यहाँ पे ट्रैक बना दिया है, ये देखिए इसकी कनेक्टिविटी। ये देखिए कनेक्टिविटी आ गई है। अब इसको मैं आपको डेस्कटॉप पे चेक करके दिखाता हूँ। इसको आप जैसे ही निकालें वैसे ही इसको आपको लगाना है। इसका आपको इसको मेम्ब्रेन जो है, इसकी मेम्ब्रेन बिल्कुल फर्स्ट सेकंड और थर्ड है, ये तीनों जो लेयर रहती हैं उनको काफ़ी आसान करके इसको बाउल सीट को लगा देना। बाउल सीट आपको ये कवर लगा देना और इसको लॉक आसानी से ये देखिए बंद हो जाएंगे। देखिए कीबोर्ड को मैंने कस लिया है, तो मैं आप उसको आपके डेस्कटॉप पे ये देखिए मैं चेक करा रहा हूँ स्क्रीन पे। ये देखिए सभी कीज़ में काम करने लगे हैं। ये देखिए टोटल की इसमें काम करने लगे हैं। पहले इसकी जो की है वो एस्केप और ये फर्स्ट QA ये जेड की नहीं काम कर रही थी, अब वो टोटल पूरी वर्किंग कंडीशन आ गई है। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।